इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मौला रजा नशापूर में यहाँ जो कदम गाय है क्या रिवायत मंसूब हैं और ये मौला रजा का जो कुआं है इससे क्या मुनासिबत है कि जो मौला रजा ने यहाँ पे चश्मा जारी कर दिया था जिसकी वजह से आज तक पूरी दुनिया के ज़ायरीन यहाँ पे आके इससे इस्तः हासिल कर रहे हैं और इस कुएँ का क्या मौज़ा है वो भी इंशाल्लाह आप लोगों को बताएंगे तो देखते रहिए इस वीडियो में असलाकम कैसे हैं आप लोग उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे और आज हम लोग यहाँ इमाम रज़ा के कदमगाह जहाँ निशापुर में पहुँच गए हैं और परवरदिगार से दुआ है कि ऐसे मुक़दस मकाम की तमाम और ममिनत को ज्यारत नसीब फरमा ला अमीन के हम लोग ऐसी मुक़दस ज़्यारतें करते रहें ताकि हमारा ईमान तरोताज़ा रहे इन श्ला आप लोग को ज्यारत कराएँगे यहाँ कदम गा की और यहाँ पर मौला रजा का एक कुआँ भी है, तो उसके बारे में भी थोड़ी सी बताएँगे तफस तो इन श्ला आइए चले चलते हैं आगे यहाँ पे ये खाली बोतलें रखी हुई हैं लोग यहाँ से ख़रीद के कुएँ का पानी भरते हैं और अपने साथ अपने घरों को ले जाते हैं यहाँ माशाल्लाह से यहाँ पे जो मौला रज़ा का पानी है चश्मे का उसकी बरकत से ये पूरा हरा भरा हुआ हुआ, हुआ है रिवायतों में मिलता है कि इमाम रज़ा जब खुरासान की तरफ जा रहे थे तो यहाँ पे उन्होंने ठहरे थे यहाँ पे निशापुर के मकाम पे। तो निशापुर पुराने शहरों में से एक कदीम शहर कहा जाता है जहाँ पे इमाम रजा की सवारी कुछ देर के लिए रुकी थी कयाम पजीर हुई थी के मामून रशीद ने अपने जो उसके फौजी थे उनसे यही कहा था कि मौला रजा को उन मकाम से लेके आया जाए जहाँ पर उनके जाने वाले ना हों शिया ना हों के वो उनकी जो है वो बैत कर सकें और इस्लाम को तरवीज दे सकें तो मौला को उन मकामात से गुजारते हुए नहीं लाया गया मगर यहाँ पर जब मौला रजा कहते हैं पहुँचे थे तो उस वक्त जो एक रिवायत में मिलता है कि जो लोग यहाँ पर मौजूद थे जिसमें अदीब थे कुछ स्कॉलर्स थे कुछ तो वो हाथ में कागज़ और कलम लेकर खड़े हुए थे कि मौला रज़ा जब यहाँ पहुँचेंगे तो कुछ अगर बयान करेंगे तो हम उसको लिख लेंगे अपने पास तो जब मौला रजा यहाँ पर पहुँचे थे तो चालीस हज़ार अफराद मौजूद थे यहाँ पे तो उन्होंने मौला रजा से गुज़ारिश की थी कि आप जो हैं हमें अपना चेहरा अकदस की ज़्यारत करवाइए तो मौला रजा ने अपने अमारी को रुकवाया फिर जो है मौला रजा ने अमारी का पर्दा हटाया और फिर अपने चेहरे की ज़ियारत करवाई फिर एक हदीसी कुत्सी इर्शाद फरमाई कि मेरे बाबा से रिवायत है कि रसूल सल वम ने इर्शाद फरमाया कि अल्लाह ताली ने उनको हज़रत जब्राई वसम के ज़रिए एक वही पहुँचाई कि ला अला एक किला है जो इस क़िले के अंदर दाखिल हो गया उस ने फलाह पाली उसने हिदायत पाली फिर अपनी अमारी का मौला ने पर्दा गिराया और जो कुछ कदम आगे बढ़े फिर कुछ कदम आगे बढ़ने के बाद मौला ने दोबारा जो है अमारी का पर्दा हटाया और फिर फरमाया कि इस क़िले में दाखिल होने के बाद अगर कोई हमारे अहल बैत से मोहब्बत नहीं रखता कोई हमसे मुनासबत नहीं रखता तो बग़ैर इसके ना उसकी कोई इबादत कबूल है और ना कोई उसका उज़ुर कबूल है अल्लाह की बारगाह में तो मैं जो हूँ अल्लाह का वली हूँ अल्लाह का हिदायत याफ्ता बंदा हूँ तो हमारी विलायत जो है ममिन के दिलों में अल्लाह ताला ने पैदा की है ये सुनकर तमाम जो लोग खड़े हुए थे उस वक्त उन्होंने अपने कागज़ कलम के ज़रिए उसको लिख लिया अपने पास महफूज कर लिया और कुछ लोग खुश हुए कुछ लोगों ने ये सुनकर नारेबाजी की अहबै की शान में तो इसको जो है वो बहुत लोगों ने सराहा अब हम लोग यहाँ से जा रहे हैं आगे वज़ु की तरफ आ, वजू करेंगे वहाँ से यहाँ पे नमाज़ पढ़ेंगे क्योंकि सुबह सुबह का टाइम है अभी सुबह हुई है फजर की नमाज़ हमारी रस्ते में ही कज़ा हो गई तो अब यहाँ पे जो है फजर की नमाज़ पढ़ेंगे और फिर इन आपको ज़्यारत कराएँगे कदम की और कुएँ के बारे में भी बताएँगे कि कुएँ से क्या रिवायत मंसूब हैं और ये सामने जैसे आप देख सकते हैं छोटी सी मस्जिद बनाई हुई है मगर सुबह सुबह के टाइम ये बंद है तो चलें आगे चलते हैं यही जाता है कि यहाँ पर लोगों के पास पानी मैसर नहीं था तो मौला रजा ने जो चश्मा जारी किया था उसकी वजह से यहाँ पे लोग काश्तकारी करते थे तो ये एक बड़ा मुआवज़ा है मौला रजा का यहाँ पर तो इन उस कु की भी ज़्यारत करवाएँगे आपको और उससे और बातें जो हैं जो मनसूबा है, वो भी दिखाएंगे आपको इन ये यहाँ पर आकर वज़ू खाना है और वॉशरूम वग़ैरह बने हुए हैं तो इंशाल्लाह यहाँ से वज़ू करके आपको अंदर लेके चलेंगे तो ये मौला रजा के कदम गां यहाँ पर मौजूद हैं कहा यह जाता है कि जब मौला रजा की सवारी यहाँ पर क्याम पसी थी तो मौला रजा ने यहाँ पर रुक कर नमाज पढ़ी थी तो जिस पत्थर पर नमाज़ पढ़ी थी तो मौला के कदम उसी पर ही नक्श हो गए थे तो नक्श होने के बाद यहाँ के लोगों ने फिर उसको जो है वो ज्यारत के उसमें यहाँ पर नफ्स कर दिया आइए ज्यारत करिए महदाल महमद मौला सबको इस जगह की और मशरद की मौला रज़ा के रोज़े की मासूम महकुम के रोज़े की ज़्यारत करवाए अला इसकी बरकत से और आप लोग भी जो है यहाँ पर आएं और इसकी ज़ियारत करेंद मोहम्मद को तो लेकर चलते हैं मौला रदा का जो कुआं है तो इनशा इस कुएँ की ज़्यारत करवाते हैं आप लोगों को जिस कुएँ के बारे में कहा जाता है कि मौला से गुजारिश की गई थी यहाँ पे जब मौला की सवारी पहुँची थी कि आप अपने एजेंट से यहाँ पर हम लोगों को पानी जारी कर दें क्योंकि यहाँ पर पानी की बहुत किल्लत है तो उसके बाद यहाँ पे मौला ने एक ठोकर मारी थी और यहाँ पे फवारे की तरह पानी जारी हो गया था और यहाँ जो इस पानी की बरकत है और इस पानी की बरकत से कहते हैं बीमारों को शफा याबी मैसर होती है तो यहाँ पर आइए आप लोग भी मौला तोफीक दें इस कुएँ का पानी पिएं ये देखिए ये है कुआँ यहाँ पे कुछ लोगों ने जो है वो पैसे वैसे डाले या रीज़े डाले हुए हैं ये पूरा कुआं है माला रजा का ये इस शहर की एक खूबी है कि यहाँ पर मौला रजा के कदम मुबारक हैं और मौला रजा का कुआँ भी मौजूद है और जैसे कि आप लोग देख रहे होंगे साइड पे नीचे जो बनी हुई है यहाँ से ये पूरा पानी की एक है जो बाहर सप्लाई किया जाता है तो बहुत से लोग इससे इस्तः हासिल कर रहे हैं और जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे ये फिरोज़ा बहुत मशहूर है यहाँ का निशापुरी फ़िरोज़ा कहते हैं बहुत अच्छी क्वालिटी का होता है तो यहीं से ही निकलता है इस दरख़ के बारे में कहा जाता है कि मौला रजा ने कुछ देर इस दरख्त से टेक लगाकर आराम फरमाया था तो ये आज तक मौजूद है और इतना खस्ता हाल हो गया कि इस पर लोहे के जो हैं वो लगा के इसको थोड़ा सा सपोर्ट दी हुई है तो ये भी एक जो है मौला रज़ा के उनमें शामिल है जीारतों में तो आज की यहीं पर जीारत ख़त्म होती है तो इंशाल्लाह अब हम लोग वापस जा रहे हैं अगली जीारत की तरफ तो अगली वीडियो में नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी आप लोगों से इन श्ला ज़्यात कबूल अल्लाह में आप लोगों को भी तोफ़ी दे कि आप लोग भी यहाँ पर आएँ और ज़्यारत करें दो में याद रखिएगा ओके अल्लाह हाफिज़